दोस्तों आज की वीडियो है मीनोलास्ट एलसी टैबलेट के बारे में। तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके ही चैनल हिंद मेडिसिन रिव्यूज़ में। मैं हूं आपके साथ अनीस भारती। और दोस्तों आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि मीनोलास्ट एलसी टैबलेट का क्या यूज़ है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है और इसे हमें कैसा लेना चाहिए। सारी जानकारी आज की वीडियो में लेने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट देखें और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल के आइकन को भी दबा दे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे मीनोलास्ट एलसी टैबलेट के बारे में। दोस्तों आपको इसकी पैकिंग के बारे में बात कर ले तो बढ़िया पैकिंग में आपको मार्केट में मिल जाता है। बॉक्स पैकिंग है, छोटा सा बॉक्स है, उसके अंदर 10 टैबलेट आता है। मैं आपको खोलकर दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से। उसके अंदर 10 टैबलेट का ये पैक होता है। और 10 टैबलेट की अगर हम एमआरपी की बात करें, 10 टैबलेट की पैकिंग के स्ट्रिप की बात करें तो दोस्तों इसके 10 टैबलेट का 130 रुपये एमआरपी है। तो आइए दोस्तों मीनोलास्ट एलसी टैबलेट के यूजेस, साइड इफ़ेक्ट हम जान लेते हैं। तो दोस्तों एलर्जी की वजह से आपको गले में खराश हो गई हो या फिर ज़ुकाम हो गया हो या सर्दी हो गई हो या फिर तो आपको खांसी आ रही है तो उस कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों एलर्जी की वजह से आपकी नाक चौकअप हो गई हो या फिर आपकी नाक में जब कंटिन्यू पानी बह रहा हो तो उस कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मीनोलास्ट एलसी टैबलेट खाने के बाद आपको है तो नींद आ सकती है और दोस्तों उसी के साथ साथ आपको है तो नौशिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, ड्राइनेस आ सकता है मुंह के अंदर, चाहे हलक में ड्राइनेस हो सकता है, हेडेक भी हो सकता है और कई कंडीशन में आपको चक्कर भी आ सकते हैं। और दोस्तों मेनली इसका एक साइड इफ़ेक्ट है, इससे आपको कंटिन्यू नींद आ सकती है। तो दोस्तों इसके कंटेंट की अगर हम बात कर ले तो इसके अंदर कंपोजिशन में है मॉन्टिलो का सोडियम 10 mg में और उसी के साथ साथ लिवोसिट्राजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड 5 mg में। और दोस्तों आपको इसको यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। और दोस्तों मीनोलास्ट एलसी टैबलेट लेने के बाद आपको है तो ड्राइव नहीं करना है, मतलब आप है तो गाड़ी नहीं चला सकते क्योंकि आपको कोई भी टाइम में नींद आ सकती है और हादसा होने का ख़तरा हो सकता है। और उसी के साथ साथ दोस्तों आप है तो हेवी मशीनरी भी इसको लेने के बाद नहीं चला सकते हैं। तो दोस्तों ये था मीनोलास्ट एलसी टैबलेट का एक छोटा सा रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल के आइकन को दबा ले। और दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मेडिसिन के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।